आखिर क्या तो उस आवाज का रहस्य है जिसे सुनने के बाद साइंटिस्ट ने यह मिशन ही छोड़ दिया। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो बात है 1970 की। रशियन साइंटिस्ट ने जमीन में एक बड़ा गड्ढा खोदा ये जानने के लिए कि अर्थ की क्रस्ट में क्या क्या प्रेजेंट है। तो लगभग 20 साल बाद 7.5 मील गहरा गड्ढा खोदने के बाद लो फंडिंग और ज्यादा टेम्परेचर की वजह से वह मिशन रोकना पड़ा और गड्ढे को सील कर देगा। लेकिन उससे पहले साइंटिस्ट ने गड्ढे में एक हीट टॉलरेंट माइक डाला था जिससे नीचे की आवाज सुनी जा सके। वह आवाज सुनकर सबके सब साइंटिस्ट कांप गए और उस आवाज का नाम दिया द साउंड ऑफ हेल। और ये आवाज ये थी।